Hello बच्चों, let's read the question first. The question states, expiratory wheezing due to spasm of smooth muscles occur in. Four options are given. First is asthma, second is emphysema, third is eupnea and fourth is atherosclerosis. क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि एक्सपिरेटरी वीजिंग स्मूथ मसल के स्पैम्स की वजह से किसमें होती है. इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए हम की कॉन्सेप्ट देखेंगे about the spasms of smooth muscles और respiratory tract. तो रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है हमारा, उसमें जो स्मूथ मसल्स में स्पैम्स होता है वो जनरली होता है ब्रोंकियल स्पैम्स. और ये जो होते हैं ये होते हैं बेसिकली व्हेन द ब्रोंकस और द ब्रोंकियल स्मूथ मसल्स become more reactive to stimuli or to stimulus like any allergen or air irritant, which makes it or which leads to tightened muscles or airways which are more easily stressed, and this leads to the shortness of breath or tightness in the chest. तो ये चीज जो होती है ये होती है एस्थमा की कंडीशन में. और एस्थमा की ही कंडीशन में और भी प्रॉब्लम्स होती हैं, जैसे कि इन्फ्लेमेशन ऑफ द ब्रोंकियल म्यूकोसा, जो कि हमने डिस्कस किया कि जिसकी वजह से एयरवे जो होते हैं वो टाइटन हो जाते हैं या कम हो जाते हैं, तो प्रॉपरली जो गैसेस एक्सचेंज है वो भी नहीं हो पाता, या एयर जो है वो प्रॉपरली पहुंच ही नहीं पाती गैसेस एक्सचेंज के लिए. उसके बाद म्यूकस का हाइपर सीक्रेशन भी होता है इस कंडीशन में. एंड स्प्यूटम प्लगिंग. तो ये सब रीजंस की वजह से जो ब्रीदिंग है वो बहुत ही प्रॉब्लमेटिक हो जाती है, या ब्रीदिंग इजीली नहीं कर पाते हैं पेशेंट्स. तो ये हमने स्पैज्म के बारे में देखा कि स्मूथ मसल्स की स्पैज्म की वजह से क्या कंडीशन हो जाती है और एक्सपिरेटरी वीजिंग क्यों होती है. तो अब हम ऑप्शंस देखते हैं. फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा करेक्ट आंसर मिल रहा है कि ये जो स्पैज्म हो जाते हैं स्मूथ मसल्स में, ये एस्थमा की कंडीशन में हो जाते हैं, जिससे कि एक्सपिरेटरी वीजिंग फेस करते हैं पेशेंट्स. फिर दूसरे ऑप्शन में एम्फाइजेमा की बात हो रही है, तो ये वो कंडीशन है कि जहाँ पे एयर सैक्स जो होते हैं, यानी कि जो एल्वेओलाई है, दे आर रप्चर्ड. तो इससे क्या होता है कि बड़ी ओपनिंग्स जनरेट हो जाती हैं. जब ये सैक्स जो है रप्चर कर जाते हैं, एल्वेओलाई रप्चर कर जाते हैं, तो बड़ी बड़ी ओपनिंग्स बन जाती हैं. लेकिन इसकी वजह से क्या होता है कि सरफेस एरिया कम हो जाता है और एयर का जो या ऑक्सीजन का जो एब्जॉर्प्शन है वो ठीक से नहीं हो पाता, डिलीवरी ठीक से नहीं हो पाती. फिर उसके बाद अगर हम यूपनिया की बात करें तो ये भी हमारा करेक्ट आंसर नहीं होगा. इसको भी क्रॉस कर देते हैं, क्योंकि ये जो है एक सही कंडीशन है, यानी कि जब हम गुड हेल्थ में हैं, साउंड ब्रीदिंग कर रहे हैं, नो इश्यूज़ विद द ब्रीदिंग. तो ये जो है ये हमारा बिल्कुल आंसर नहीं होगा. फिर उसके बाद आर्थेरोस्क्लेरोसिस की बात हो रही है, जिसमें कि हमारी आर्टरीज जो हैं वो उनमें बिल्डअप इकट्ठा हो जाता है और उनका जो डायमीटर है या उनकी जो स्पेस है वो कम हो जाती है, और इससे ब्लड सर्कुलेशन में प्रॉब्लम होने लगती है. तो ये भी बिल्कुल अलग ही मैटर है. यहाँ पर एक्सपिरेटरी वीजिंग का कोई काम नहीं है. सो द फाइनल आंसर टू दिस क्वेश्चन विल बी ऑप्शन नंबर ए. Hope you understood it well. All the best.